हेलो दोस्तों, आज आपको बताने वाले हैं कि ट्वेल्थ का 25,000 स्कॉलरशिप प्रोत्साहन राशि जो मिलने वाला है कब आएगा या नहीं आएगा, या आपको सारा डिटेल में कौन कौन कास्ट को आएगा, आपको स्टेप बाय स्टेप आज आपको हम बताने जा रहे हैं कि ट्वेल्थ का स्कॉलरशिप कितना आता है। 25,000 आता है। 25,000 आता है, उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है आपको बताना है। आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउजर आपको शो कर, आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउजर शो कर, आपको क्या कर देना, इस पर टैप कर देना। इस पर टैप करना, आपको क्या लिखना है, biharboard.com, BIHAR biharboard.com आपको यहाँ पे शो कर। आपको यहाँ पे आप लिख चाहे तो लिख भी सकते हैं, चाहे यहाँ पे क्लिक भी कर। आपको यहाँ पे biharboard.com ऑप्शन आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ पे होम पेज वेबसाइट और आपको क्या कर रहा है, बिहार बोर्ड होम, आपको इस पर क्लिक करना। आपको इस पर क्लिक, आपको थोड़ा ऊपर कर देना। ऊपर करने के बाद आपको थोड़ा यहाँ देख सकते हैं, ऊपर कर देना। ऊपर करने के बाद यहाँ पे आपको शो कर, यहाँ पे देख सकते हैं आप फर्स्ट सेकंड थर्ड में आपको यहाँ शो कर रहा है बिहार बोर्ड 12th पास स्कॉलरशिप ऑनलाइन अप्लाई कक्षा 12वीं पास 25,000। आपको यहाँ पे थोड़ा जूम करके आपको अच्छा से आपको हम दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे आपको शो कर, आपको यहाँ पे शो कर। आपको क्या कर देना, इस पर क्लिक कर देना। इस पर आपको क्या कर देना, क्लिक कर देना। आपको यहाँ पे और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मुख्यमंत्री अभी सम्राट चौधरी हैं। थोड़ा क्या करना, ऊपर करना आपको यहाँ पे ऊपर करना और थोड़ा ऊपर कर। आपको यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन दस्तावेज लगे। आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको सारा डिटेल दिखाएगा, आपको पढ़ के सुना देते हैं। रजिस्ट्रेशन डेट आपको देखना है, रजिस्ट्रेशन डेट मांगा, आपको क्या मांगेगा, रजिस्ट्रेशन डेट मांगेगा। आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन डेट मांगेगा आपको यहाँ पे, और क्या मांगेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, नेम स्टूडेंट, नेम BCC ऑफ, डेट ऑफ बर्थ। आपको यहाँ डेट ऑफ बर्थ मांगेगा, मेरिट लिस्ट मांगेगा, आधार वेरीफाई। आधार में क्या करना आपको बता दे, आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर करवा लेना। क्या करना, आधार में आपको क्या कर देना है, मोबाइल नंबर आपको क्या करना है, रजिस्टर करवा देना है। आपको क्या करना है, मोबाइल नंबर क्या करना है, आपको रजिस्टर करवा देना। आपको क्या यहाँ देख सकते हैं, नेम ऑफ पर आधार, मतलब आधार में आपको सेम नाम होना चाहिए। क्या नाम चाहिए, सेम नाम होना चाहिए। जैसे आपका स्पेलिंग, जैसे आपको बता दें स्पेलिंग, मेरा नाम है अमित, अमित नहीं होना चाहिए, AMITT ऐसे नहीं होना चाहिए, AMIT जैसे आधार में सेम टू सेम चेक करना। उसके बाद आपको कौन सा जनरल में आता है, कौन सा कास्ट में आता है, उसके बाद आपको लगेगा मोबाइल वेरिफिकेशन लगेगा। उसके बाद आपको मोबाइल में, उसके बाद ईमेल लेगा, ईमेल, उसके बाद बैंक डिटेल लेगा। आपको सारा डॉक्यूमेंट क्लियर करके रखना। उसके बाद क्या लगेगा, बैंक नाम लेगा, उसके बाद बैंक अकाउंट, उसके बाद वैसे आपको इतना डॉक्यूमेंट, आपको अलग से 3 डॉक्यूमेंट तैयार करके रखना। जाति, आवासीय आय, क्या रखना है, जाति, आवासीय आय, ये डॉक्यूमेंट 3 को आपको क्लियर कर। आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, आपको क्या करना है, थोड़ा ऊपर करना। आपको यहाँ देख सकते हैं 12वीं पास के लिए कब आएगा, सारा चीज़ यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। आपको ऊपर कर देना। ऊपर करने के बाद यहाँ पे उसको कट कर देना। और यहाँ पे आपको क्या करना है, कट कर दे। आपको यहाँ भी क्लिक करना। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है बिहार बोर्ड 12th पास स्कॉलरशिप 2026 अप्लाई। आपको यहाँ क्या करना, इस पर इस वाला लिंक पे आपको क्या कर देना, क्लिक करना। आपको देख सकते हैं यहाँ पे 2025 में क्या गया ऑनलाइन का, यहाँ पे दिया 25 में क्या गया हुआ है, तो 25 का दिया गया, 24 का दिया गया, 23 का दिया गया, 2022 का दिया। इसी तरह से, ठीक इसी तरह से आपको क्या आएगा 25 मई को। यहाँ पे अभी 2000 आपको देख सकते हैं, इस साइड 10 का दिया, इस साइड क्या देख रहा है 12 का आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे 2025 का आप क्या बोले थे, 25 मई, क्या है 25 मई को आपको यहाँ पे आपको वेबसाइट एक्टिवेट कर दिया। आपको वेबसाइट एक्टिवेट कर दिया। आपको जो दस्तावेज बोले, जाति, आवासीय आय, ये आपको क्लियर करके रखना, बना के रखना। 25 तारीख से पहले आपको बना के रखना, नहीं तो इसमें आपका कैंसिल कर देगा। 25,000 प्रोत्साहन राशि आपको नहीं मिल पाएगा। ठीक उसी प्रकार आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ 12 का लिंक दिखाए, अभी लिंक जारी नहीं किया, लिंक जारी क्या जाएगा तो आपको यहाँ देख सकते, पहले वाला आपको दिखाई दे रहा है 25 वाला। आपको क्या करना, 25 वाला चेक करना, तो आपको क्या करना है, 25 वाला पर क्लिक कर देना। आपको अगला बार का आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ दिखाई दे रहा है प्रोत्साहन राशि प्रदान करने हेतु ऑनलाइन आवेदन करें योजना। आपको देख सकते हैं 2025 का आवेदन किए तो उसका है, आपको दिखा दे रहा है 2025 का। आपको 2026 का भी लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया। आपको बता देते 2026 का लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया। आपको जब लिंक एक्टिवेट किया जाएगा तो आपको मेरा निराला ऑनलाइन SDM चैनल पर आपको मैसेज आ जाएगा। आपको क्या कर देना, निराला ऑनलाइन SDM चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना। जो भी वीडियो आएगा फर्स्ट आपको आएगा। आपको दिखा दे रहा है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और दोस्तों को भी बताएगा। निराला ऑनलाइन SDM वेबसाइट आपको सब्सक्राइब कर लेने के लिए बोल दीजिए। आपको जो भी अपडेट आएगा सबको आपको बता दें। कब आएगा वेबसाइट, कब जारी किया जाएगा आपको बता देते हैं। 25 मई, कितना 25 मई को जारी कर दिया जाएगा वेबसाइट। आपको क्या कर देना, वेबसाइट चेक कर लेना। आपको अच्छा से अप्लाई करने के लिए आपको सिखा देंगे। आपको मेरा वीडियो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, दोस्तों को भी बताइए। थैंक यू।